हेलो गाइस व्हाट्स अप वेलकम टू माय अनदर वीडियो। आप लोगों को स्वागत है मेरे नए वीडियो में। और आज के वीडियो में देख सकते हो कितना सुंदर सुंदर गन्स एंड इक्विपमेंट्स लेके मैं आया हूँ। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस लाइट सेबर के साथ। देखो गाइस, ये एक ब्यूटीफुल लाइट सेबर है और इसका कलर देखो कितना सुंदर कलर है। 3 कलर है, ट्राई कलर्स। वाह, लाइट सेबर है ये, लाइट सेबर। Then I'm gonna show you guys this shotgun. देखो एक small M1014 shotgun है ये। वाह ब्यूटीफुल, ये है एक सॉफ्ट बुलेट शॉटगन। देखो गाइस, इधर मैंने कुछ सॉफ्ट बुलेट लिया है और मैं इस सॉफ्ट बुलेट इससे शूट करूँगा। चलो शूट करते हैं। वाओ पावरफुल। वाओ, देखा गाइस कितना पावरफुल है ये गन, ब्यूटीफुल। नेक्स्ट मेरे पास है एक टॉर्च, एक ब्यूटीफुल टॉर्च। हियर इज अ handcuff, a police handcuff, a beautiful one. Wow, beautiful police handcuff. And here is a revolver, ancient look classical revolver. और इसका ये बुलेट्स है। चलो गाइस, इसमें बुलेट डालते हैं और शूट करके देखते हैं कि कैसे ये चलता है। वाओ, देखा गाइस कितना पावरफुल है ये गन। चलो फिर से एक बार ट्राई करते हैं। ओह ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। मेरे पास एक और क्लासिकल रिवॉल्वर है। देखो गाइस, ये भी बहुत ही ब्यूटीफुल है एंड ये भी वर्किंग है। इसको भी मैं शूट करके दिखाऊंगा इस बुलेट। चलो गाइस शूट करते हैं, लेट्स गो। वाओ ब्यूटीफुल क्लासिकल रिवॉल्वर। एंड देन मेरे पास है एक ग्रेनेड। देख सकते हो एक प्लास्टिक ग्रेनेड है और इधर वॉकी टॉकी एंड बाइनोकुलर्स है। वॉकी टॉकी, बाइनोकुलर, ग्रेनेड। एंड फाइनली मेरे पास है एक सोर्ड। ये सोर्ड जैसा लेकिन ये एक्चुअली ये पेन है। देखो गाइस, पेन सोर्ड। और ये चिली है, प्लास्टिक चिली। सो गाइस दैट्स ऑल फॉर टुडे। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।